देखिए 3 दिन से हम लोग रेगुलर माइक के द्वारा लोगों को सचेत कर रहे हैं कि भाई जल्द से जल्द यमुना खाली कर दे जो यमुना खादर में रह रहे हैं। तो काफ़ी लोगों को शिफ्ट भी करा दिया है और डीएमई साहब की तरफ से 25 से 30 मोटर बोट यमुना में लगा दी गई हैं जो राउंड द क्लॉक वर्क कर रही हैं। उसमें डाइवर्स भी हैं, सेफ्टी इक्विपमेंट्स भी हैं। अभी कहीं रेस्क्यू की जरूरत पड़ रही है? हाँ, थोड़ा सा ये बदरपुर जो शुरू में पड़ता है टोनिका सिटी के पास, वहाँ जरूरत पड़ी है तो लोगों को शिफ्ट कराया जा रहा है। अभी कितनी बोट्स आपकी मतलब इस इलाके में पूरे स्टेट में काम कर रही मैं बता रहा हूँ पूरी दिल्ली में जो है ना 25 से 30 मोटर बोट लगा दी गई हैं जो पूरी लेकर के पल्ला से और जैतपुर तक काम कर रही हैं। है? अभी 207 मीटर पहुंच गया, ऑल टाइम हाई जो 2023 का था 208.66 था। क्या आपको लगता है कि इसको पार कर पाएगा इस नहीं, उसको पार नहीं कर पाएगा। इसके बाद में 2-3 घंटे बाद थोड़ा डाउन होना चालू हो जाएगा। साथ? वाटर लेवल नीचे जाएगा। अभी आपके पास डिटेल होगा कि कितनी पानी अपनी को बराजी सबसे छोड़ा जा रहा 1.5 लाख, 1.25 लाख इस तरह पर आवर चल ही रहा है अभी तो फिलहाल तो। है और फ्लो निकलने का कितना? फ्लो निकलने का भी काफी है। तो मतलब जो पानी आ रहा है निकल जी जाएगा। जी जी। अभी खतरे की बात नहीं, किसकी आ रही खतरे है? की कोई ऐसी बात अभी कई जगह लोगों में इस आशंका थी कि जैसे रिंग रोड की तरफ पानी ना चला जाए। नहीं। रिंग रोड पे नहीं जा रहा है, आप देख सकते हैं पानी अभी यहीं तक ही पहुंचा है तो रिंग रोड पे तो नहीं जा पाएगा। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।